सामने आप लोग देख पा रहे हो मेरी NS 125, ठीक है। अब कल मैंने इसकी एक वीडियो बनाई थी कि इसके जो फ्रंट के डिस्क ब्रेक हैं वो आवाज़ कर रहे थे, ठीक है। हालांकि अभी जो है मैं ठीक करवा के आ चुका हूँ, तो मेरे को लग रहा था कि इसके जो डिस्क पैड हैं वो घिस चुके हैं। हालांकि मेरी बाइक कितनी चली है मैं दिखाया था आप लोगों को। देखो 4000 ही मेरी बाइक चली है, 4164, ठीक है। तो 4000 किलोमीटर में मेरे को लगता नहीं भाई कि डिस्क पैड इतनी जल्दी घिस जाएंगे। तो मैं कंपनी में नहीं गया, मैंने बाहर मैकेनिक भाई अपने घर के पास में चेक करवा लिए। तो डिस्क पैड ख़राब नहीं थे बाइक के, डिस्क पैड बिल्कुल सही थे। मैं यहाँ पे फ़ोटो लगा दे रहा हूँ, देख सकते हैं। तो अभी देख सकते हैं आप लोग, बहुत ज़्यादा जो इसमें मटेरियल है वो बचा हुआ है, ठीक है। डिस्क पैड अभी ख़राब नहीं थे। बस उन्होंने क्या करा, इसको जो कैलिपर है इसको खोल के इन्होंने थोड़ी ग्रीसिंग वगैरह कर दी, ऑयलिंग वगैरह कर दी, और उसके बाद जो आवाज़ है वो बिल्कुल सही हो गई, ठीक है। तो एक बार मैं वो भी वीडियो अटैच कर दे रहा हूँ, आप वो भी देख लो। सो भाई लोकल मैकेनिक वहाँ रखे हैं जहाँ से अपना सारा काम करवाते हैं। ये डिस्क अभी खोले हुए हैं भाई ने। डिस्क पैड तो फ़िलहाल ठीक है, अभी चली भी कितनी है, 4000 चली है। तो 4000 में डिस्क पैड तो ख़त्म नहीं हुए हैं फ़िलहाल। 10 रुपये खुलने पड़ेंगे चेंज ये बराबर। तो आप लोगों ने देख लिया भाई, उन्होंने बस थोड़ी सी ऑयलिंग वगैरह कर दी, उसके बाद आवाज़ जो है चली गई है। अब मैं कोशिश करता हूँ एक बार आप लोगों को आवाज़ सुनाने की। ठीक है, आई होप कि आप लोग को थोड़ा आइडिया मिल गया, क्योंकि भाई मैं अभी अकेला हूँ तो मैं वीडियो नहीं बना सकता नीचे झुक के। तो आप लोग होप कि आप समझ जाओगे। तो अगर आप लोगों की बाइक की NS 125 के डिस्क में से, फ्रंट डिस्क में से थोड़ी सी ऐसी आवाज़ आ रही है जो मैंने आपकी कल वीडियो बनाई थी, अगर वैसी आप लोगों की बाइक में से आवाज़ आ रही है तो आप लोग समझ जाना कि डिस्क पैड में प्रॉब्लम नहीं है। डिस्क पैड आप लोगों का ठीक है, आप लोगों को बस खुलवा के थोड़ी सफाई करवा लेनी है। तो बस छोटी सी वीडियो थी यार। आई होप कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।